एक दिन बुटू नाम का एक छोटा लड़का जंगल के पास खेल रहा था। अचानक उसने पत्तों के बीच से कुछ आवाज सुनी। डर के मारे वह कुछ देर रुका और इंतजार करने लगा। तभी उसने देखा कि झाड़ियों के बीच से एक छोटा हाथी बाहर आया। हाथी की आंखों में डर भरा था, जैसे उसने कुछ खो दिया हो। बुटू ने मन में सोचा, शायद ये खो गया है, मुझे इसकी मदद करनी चाहिए। हिम्मत जुटाकर वह धीरे धीरे हाथी के पास गया। हाथी उसे देखकर थोड़ा पीछे हट गया, लेकिन बुटू ने कोमल स्वर में कहा, डर मत, मैं तुम्हारा दोस्त हूँ। बुटू ने हाथी को पानी पिलाया और उसके लिए कुछ खाने को लाया। हाथी ने प्यार से खाना खाया और फिर अपनी सूंड बढ़ाकर बुटू के हाथ को छुआ। बुटू ये देखकर खुशी से हंस पड़ा। उसने हाथी का नाम गगन रख दिया। इस तरह बुटू और गगन की दोस्ती की शुरुआत हुई।